हेलो बच्चों, आप सब कैसे हो? ये देखो गुड़िया रानी यहाँ पर क्या कर रही है। मेरे घर में शेर घुस गया है। देखो देखो, कहाँ है कहाँ है? चलो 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 चलो। वो देखो, वहाँ पर शेर घुस गया है। ओ, शेर घुस गया है। ठीक है, तो बच्चों इस शेर को मारो, अभी मारो। यहाँ पर तुम बैठी रहो, मैं शेर को भगा रहा हूँ। हाँ, ए शेर, यहाँ पर क्या कर रहे हो? जाओ गुड़िया रानी के घर से, जाओ यहाँ से, जाओ जाओ, भागो भागो, जाओ। ये शेर भाग गया, शेर भाग गया। चलो तो चलो गुड़िया रानी, चलो अब तुम्हारे घर में चलो, किचन में चलो। ये तो गुड़िया रानी, ये सब क्या है? यहाँ पर क्या क्या है बच्चों? यहाँ पर है एक चूल्हा, ओवन, और क्या है? एक है चाय पीने की केटली। वाव! और यहाँ पर 2 प्लेट और 2 कप है। वाव! और एक तवा है। वाव वाव! तो गुड़िया रानी, आप चाय पियोगे? चाय पियोगे? चलो गुड़िया रानी के लिए हम लोग चाय बनाते हैं आज। तो पहले इसको ओवन में दे दिए। चलो गुड़िया रानी, चाय पियेंगे? ठीक है, ये लो, चाय बन गए, चाय बन गए। चलो, एक तुम्हारा और एक मेरा। ये लो गुड़िया रानी, तुम्हारा चाय तैयार है। वाव! तो तुम धीरे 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 चाय पी लो। यम्मी। तो गुड़िया रानी, तुमने चाय पी ली? वाव, ठीक है। और यहाँ पर किसका खिलौना है ये सब? हाँ, अरे ये सब किसका है भाई? देखो देखो बच्चों, ये सब किसका है खिलौना? हाँ, यहाँ पर एक चम्मच है और एक चूल्हा है। वाव! एक निप्पल भेटू है और एक कढ़ाई है। वाव! ये सब किसका है? किसका है ये सब? और एक बर्तन है। चलो हम लोग पॉपेट, वाव, पॉपेट भी पालिए। वाव! चलो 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 चलो। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। वाव! बहुत प्यारा है ये पॉपेट। तो बच्चों देखो, वाव, पॉपेट भी है। यहाँ पर कुछ बनाना है। चलो चूल्हे में ये बर्तन दे देता हूँ, कुछ खाना दे देता हूँ और इसे धीमी आंच में पकाता हूँ। बच्चों, तो आप सब लोग क्या खाना पसंद करते हैं? बिरयानी, फ्राइड राइस, चिकन, एग रोल, मोमो, क्या क्या बच्चों पसंद करते हो? तुम सब जल्दी बोलो। मैंने मैगी बनाया है आज, मैगी। वाव! बहुत प्यारा, यम्मी, टेस्टी।
तो बच्चों फिर से हम लोग आज काउंट करेंगे। हाँ, चलो बोलो 1, बोलो 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9 and 10। तालिया तालिया, वाव। तो बच्चों हम लोग आज काउंटिंग 1 to 10 काउंटिंग करें। तालिया। तो हेलो बच्चों, एक गुड़िया रानी के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। जल्दी से लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। टाटा गुड़िया रानी, बाय।